नाइस यार, शॉट कर लिया भाई साहब। भाई यार कैसे हम नहीं लग रहा यार। केली दीदी कहाँ गई यार? केली दीदी, केली दीदी। भाई साहब पीछे से आके डैमेज दे दिया उनको। डैमेज दे रही है नोबडी कहीं की। तो गाइस हम अब बंटे मारने की कोशिश करेंगे। गाइस बंटे अब लग रहे हैं। इस बंटे लग चुका है लॉबी में। अब देख लो गाइस, तो हम आ चुके हैं, अब लॉबी में आ रहे हैं। तो गाइस आपको वीडियो बड़ी अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ज़रूर करें। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।